रावशित क्षेत्र की ग्राम पंचायत खेतावाड़ी और 15 DWD के तेज बारिश के कारण फसल आड़ी गिर गई और इस बीच खड़ी फसलों को 2-2 फीट तक पानी में भर जाने से नरमा और कपास की फसलों की जड़ें खराब हो गई। लगातार महंगी खाद और दवाओं का छिड़काव कर पकी पकाई फसल खराब होने से क्षेत्र के किसानों को नुकसान पहुंचा है। हमारे 99 RD में और 15-16 पंचायत में जो चक पड़ते हैं 13A और 13B KWD में बहुत ज़्यादा बारिश से हमारे बहुत नुकसान हुए। सुबह 4 बजे से लेके 6 बजे तक इतनी ज़बरदस्त बारिश हुई कि 70% हमारे नुकसान हुआ है। नरमों में 2-2 फुट पानी खड़ा है और फसल है वो मुंदी हो गई है पानी के अंदर। बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ है हमारे। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे जन टीवी संवाददाता पुरुषोत्तम हमसे जुड़ चुके हैं। पुरुषोत्तम, क्या कुछ अपडेट है? कल लगातार क्षेत्र में हुई बारिश के बाद कई खेत जलमग्न हुए जिससे किसानों को भारी परेशानी से सामना पड़ा। जी पुरुषोत्तम, क्या कुछ अपडेट है? लगातार हुई बारिश के चलते कई खेत जलमग्न हुए हैं जिससे किसानों को भारी नुकसान भी उठाना पड़ा है। मैं बताना चाहूंगा कि लगातार हुई इस बारिश के चलते जो है किसानों को काफी यहाँ पर नुकसान जो है वह उठाना पड़ रहा है, क्योंकि जिस तरह से नरमा और कपास की जो फसलें यहाँ पर खड़ी थी उनके अंदर पानी भर जाने से उनकी जड़ें जो है वो पूरी तरह से खराब हो चुकी है और लगातार दूसरे दिन उनमें पानी जो खड़ा हुआ है, तो ऐसे में फसलें बर्बाद हो गई और प्रति बीघा के हिसाब से किसान के नरमा और कपास की बुआई की जो फसलें होती है उन पर 6,000 रुपए मिनिमम जो खर्चा उनका लगता है। तो इस तरह से किसी किसान की अगर 10 बीघा ही फसल खराब हुई है तो उसके 60 से 70,000 रुपए का नुकसान हो गया और काफी बड़ी जो यहाँ पर क्षेत्र में जो है यह फसल बर्बाद हुई है। तो एक तरह से राउतर मंडी एरिया के किसानों की कमर तोड़ दी गई है और आने वाले समय में मार्केट में भी जो इसके दुष्प्रभाव दिखाई देंगे। जी कुलदीप। जी पुरुषोत्तम, आगामी जो 2 दिन है वहां पर मौसम विभाग का अलर्ट भी जारी है और इस बीच अगर बारिश वापस से होती है तो वाकई किसानों को और ज्यादा नुकसान झेलना पड़ सकता है। इसके लिए प्रशासन की ओर से क्या कुछ इंतजाम? जी कुलदीप, मैं बता दूं कि प्रशासन की ओर से अगर तैयारियों की बात की जाए तो यहाँ पर ऐसा कोई भी जो है पूर्व में तैयारियां नहीं की गई है। पानी निकासी की यहाँ पर कोई व्यवस्था नहीं है, चाहे शहरों की बात की जाए चाहे ग्रामीण क्षेत्रों में। और किसानों की अगर बात की जाए यहाँ पर जो है अक्सर फसल खराब होने के बाद जब किसान जो हल्ला करते हैं या फिर उनको बार बार सूचित करते हैं उसके बाद सिर्फ जो है गिरदावरी रिपोर्ट तैयार करके भिजवाई जाती है और उसमें भी कोई जो किसान को खास लाभ यहाँ पर नहीं पहुंच पाता। अगर अब दोबारा से बारिश होती है और यही हालात बन जाते हैं तो यहाँ पर अभी 70% का जो है लगभग माना जा रहा है किसानों के द्वारा कि फसलें बर्बाद हो गई और अब अगर बारिश आती है तो 100% फसलें जो है वो बर्बाद हो जाएगी यहाँ पर, यानी ज्यादा नुकसान ही होगा, किसी तरह के उपाय यहाँ पर नहीं है। जी कुलदीप। जी पुरुषोत्तम, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। हमारे जन टीवी संवाददाता पुरुषोत्तम हमसे जुड़े हुए थे। आपको बता दें कि रावस्तर में तेज बारिश के चलते किसानों को भारी नुकसान झेलना पड़ रहा है क्योंकि कई फसलें किसानों की बारिश के चलते खराब होने की संभावना जताई जा रही है, जिसके चलते प्रशासन की ओर से फिलहाल बारिश से होने वाले नुकसान को लेकर कोई भी इंतजाम नहीं किए गए हैं।